दोस्तों सर्दी का मौसम स्टार्ट हो चुका है और अब मौसम जो है बहुत तेज़ी से चेंज हो रहा है। तो दोस्तों हम तो आपकी खिदमत में डेली हाजिर रहते हैं, आपको घबराना नहीं है। दोस्तों इस मौसम में सबसे ज़्यादा जो परेशानी आएगी वो खांसी, नज़ला, जुकाम की आएगी। दोस्तों आप या आपके परिवार में किसी भी व्यक्ति को अचानक से नज़ला, जुकाम, खांसी हो जाती है और वो ठीक नहीं होती, परेशान हो चुके हैं, गले में खराश हो गई हैं, तो दोस्तों ऐसी स्थिति में आपको करना क्या है, इस एक औषधि का सेवन सुबह शाम गुनगुने पानी से करा देना है। दोस्तों आपके गले की खराश, खांसी और नज़ले जुकाम की समस्या दोस्तों हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। ये जो समस्या होती है ये मौसमी होती है और ये मात्र 1-2 औषधि के सेवन करने से ही ठीक हो जाती है। थैंक यू फ्रेंड्स।